हेलो फ्रेंड, वेलकम टू बैक माय न्यू वीडियो। सो गाइस, आज मैं आपको कीबोर्ड से अपने मोबाइल में लगा के टाइपिंग करना सिखाऊंगा। तो हमारी वीडियो में लास्ट तक बने रहें। उसके लिए आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं होगी। बस आपको एक कीबोर्ड चाहिए। देखिए, नॉर्मल सा कीबोर्ड है, और एक ओटीजी चाहिए, और एक आप मोबाइल चाहिए, बस और कुछ नहीं। बस देखिए, अब मैं आपको करके बताता हूँ। तो उसके लिए पहले आपको ओटीजी को इसमें लगा देना है कीबोर्ड में अपने। कनेक्ट करने के बाद ये आपको प्ले स्टोर पे चले जाना है। प्ले स्टोर प्ले स्टोर पे आने के बाद गाइस आपको यहाँ पे सर्च कर देना है टाइपिंग MASTER टाइपिंग मास्टर। सर्च करने के बाद आपको ये वाला डाउनलोड कर लेना है। ये वाला ऐप आपको डाउनलोड कर लेना। आपको मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगा, आप लोग वहाँ से भी डाउनलोड कर लीजिएगा। इसको डाउनलोड होने के बाद अब गाइस आपको इस एप्लीकेशन में चले जाना है। नेट को आप लोग ऑन कर लीजिएगा गाइस। देखिए, मेरा हॉटस्पॉट कनेक्ट है। तो यहाँ से आप लोग कुछ भी कर सकते हैं। हम पहले इसको लगाते हैं, ओटीजी को यहाँ पे गाइस देखिए लगा देना है ऐसे। देखते हैं गाइस, कीबोर्ड में देखिए गाइस लाइट आ चुका है, और अपने फ़ोन को ऐसे रख देना है। तो गाइस आप लोग देखिए कुछ भी लगा सकते हैं गाइस। रुक जाइए। तो गाइस आपके सामने लाइव प्रो में टाइपिंग करके दिखाने वाला हूँ। तो देखिए गाइस अब मैं टाइपिंग करता हूँ। देखिए गाइस, फोटोग्राफी, देखिए पी लिखा, देखिए गाइस मैं जैसे देखिए अपने आप लिखाएगा PHOTOGRAPhy फोटोग्राफी। देखिए गाइस, और देखिए गाइस पिच। ऐसे करके गाइस अब अपने टाइपिंग स्पीड को इंक्रीज कर सकते हैं गाइस। तो गाइस आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और ऐसी ही मज़ेदार वीडियो मैं आपके लाता रहूँगा। और गाइस आपको कीबोर्ड और माउस आपको अपने फ़ोन में विंडोज़ चलाना है, विंडोज़ 7 या विंडोज़ 11 गाइस, उसका भी मैं वीडियो दे दूँगा। आप लोग एक बार कमेंट जरूर करिएगा। सो गाइस ऐसे ही मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार वीडियो में। और गाइस अपने फ़ोन को कंप्यूटर बनाना भी आपको लोग को दिखा दूंगा, और माउस को भी कनेक्ट करना दिखा दूंगा। और गैस इस कीबोर्ड का मैं बाय लिंक दे दूंगा, आप लोग चाहें तो मंगा सकते हैं। और गैस मैं ओटीजी का भी बाय लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो चलिए गैस मिलते हैं ऐसे ही मज़ा में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।